Welcome back, students. I'm Mrs. Varsha, and you are with me in Saraswati Coaching Classes. In today's session, we will start with a new chapter of mathematics. We are in the class of 7th, right? So the second chapter of mathematics of your class is fraction. Okay? This chapter, fraction, you have studied from class 5th. Okay? What do you mean by fraction? फ्रैक्शन मतलब क्या? एक टुकड़ा हम कहते हैं ना, जो भी फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड, मैं फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में बात करता हूँ, क्यों मी फ्रैक्शन ऑफ केक, क्यों मी फ्रैक्शन ऑफ पीस. सो व्हाट इज मीन बाय फ्रैक्शन? फ्रैक्शन इज नथिंग बट द पार्ट ऑफ होल. पार्ट ऑफ होल, इट्स अ वेरी सिंपल एंड शॉर्ट डेफिनेशन ऑफ दिस. अ पार्ट ऑफ होल, फॉर एग्जाम्पल, I have a pizza and I have made some pieces of it. So when I am eating this one part, suppose this is another part, so means what? These two parts are called as the fraction. किसका fraction? ये पूरा जो pizza है उसका fraction. How many parts were there? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 were there. So out of 6, how many I ate? I ate 2, right? So this what I have written is called as a fraction form of number. ये इसको fractional number भी कहते हैं. When we are writing fraction, that time we are writing the numbers in this format, okay? In this format, जिसमें जो ये line होती है, उसका जो upper part है, that is called as न्यूमरेटर, ओके, एंड द लोअर पार्ट इज कॉल्ड एज डिनोमिनेटर. व्हाट इट इज कॉल्ड एज डिनोमिनेटर, राइट? वन थिंग इज दैट दिस डिनोमिनेटर इज नेवर इक्वल्स टू जीरो. सपोज यू आर राइटिंग दिस फ्रैक्शन इन द फॉर्म ऑफ फॉर्मूला पी अपॉन क्यू, देन क्यू इज नेवर इक्वल्स टू जीरो. जो डिनोमिनेटर होता है वो कभी भी जीरो नहीं होता है. क्यों? क्योंकि आपने क्लास सेकेंड में होल नंबर में देखा होगा द प्रॉपर्टीज ऑफ डिविजन. व्हेन यू आर डिवाइडिंग एनी होल नंबर बाय जीरो, फॉर एग्जांपल ऐसा है 2/0, एनी होल नंबर बाय जीरो, देन इट्स आंसर इज मीनिंगलेस. व्हाट इज मीनिंगलेस? मतलब ऐसा कोई फ्रैक्शन होता ही नहीं, इसका कोई मतलब ही नहीं होता. इसीलिए जब हम फ्रैक्शन लिखते हैं तो फ्रैक्शन के टाइम पे हम क्या कहते हैं? इट इज नॉट इक्वल टू जीरो. व्हाट इट इज? डिनोमिनेटर इज नॉट इक्वल टू जीरो. समझ में आया? सो व्हेन वी आर रीडिंग दिस एज 2/6 या 4/5 या 9/3, लाइक दिस वी आर रीडिंग द फ्रैक्शनल नंबर्स. Okay, now along with this numerator and denominator, or on the basis of numerator and denominator, there are different types of numerators and denominators. और उनके basis पे इन fractions को अलग अलग type में categorize किया गया है. So which are these different types of fraction, that we will see now. In the types of fraction, the first type is proper fraction. Which is this? Proper fraction. I'll give you some examples so that you can understand. For example, 4/9, 3/6, 25/47, and many more are there. See? Observe these three fractions which I have written. What did you notice here? You have noticed that 4 means numerator in every case is smaller than that of denominator in every case. So what we can write here? We can write here numerator is smaller than denominator. Okay. So when numerator is smaller than denominator, that time
type of fraction is called as the proper fraction. Okay students, I am repeating. When the numerator is smaller than that of denominator, that time they all are called as proper fraction. Clear? The second one is improper fraction. What is second? Improper fraction. Now, what is this fraction? Again, I am writing example. Dekho. 9 upon 3, 5 upon 2, 100 upon 20. Kya notice kiya apne? Iska exact ulta, opposite. What? The numerator is always greater than that of the denominator. Means here we can write, numerator is greater than denominator. Okay? So, in short we can say that the fractions in which numerator is always greater than that of denominator, all those fractions are called as improper fraction. Clear? The next type is mixed fraction. Okay, for example, 1 integer 2 upon 3, comma, 4 integer 1 upon 9, comma, 9 integer 2 upon 6, like this. What did you notice here? आपने क्या देखा यहाँ पे? एक तो ये होल नंबर दिया हुआ है आपको हर एक फ्रैक्शन में, और उसके बाजू में ये जो फ्रैक्शन है ना वो कौन से टाइप का है? देखो न्यूमरेटर छोटा है तो ये कौन से टाइप का है? प्रॉपर फ्रैक्शन. सो इन शॉर्ट वी कैन से दैट अ होल नंबर प्लस प्रॉपर फ्रैक्शन, और वी कैन ऑल्सो से दैट द कॉम्बिनेशन ऑफ होल नंबर एंड प्रॉपर फ्रैक्शन इज कॉल्ड एज मिक्स्ड फ्रैक्शन. सी मिक्स मतलब क्या? दो चीजें यहाँ पे मिक्स्ड है. कौन सी? एक तो होल नंबर है हर एक फ्रैक्शन में, और दूसरा क्या है? एक प्रॉपर फ्रैक्शन. अंडरस्टैंड? सो कॉम्बिनेशन ऑफ अ होल नंबर एंड अ प्रॉपर फ्रैक्शन इज कॉल्ड एज मिक्स्ड फ्रैक्शन. व्हाइल रीडिंग मिक्स्ड फ्रैक्शन हाउ टू रीड? जस्ट से 1 इंटीजर 2 अपॉन 3, 4 इंटीजर 1 अपॉन 9, 9 इंटीजर 2 अपॉन 6. दिस होल नंबर इज प्रोनाउंस्ड एज अ इंटीजर. ओके, व्हाट इट इज प्रोनाउंस्ड एज? इंटीजर. आपने इंटीजर देखा है ना प्रीवियस चैप्टर में. सो दिस इज द इंटीजर होल नंबर पार्ट एंड दिस इज योर प्रॉपर फ्रैक्शन. ओके, द नेक्स्ट टाइप इज डेसिमल फ्रैक्शन. बहुत ही इजी है ये डेसिमल फ्रैक्शन. ऑब्जर्व द एग्जाम्पल व्हाट आई एम राइटिंग. सी हियर, 9 अपॉन 10, सपोज 2 अपॉन 100, सपोज 25 अपॉन 1000, 4 अपॉन 10,000. What did you notice? See the denominators. Here is 10, here is 100, here is 1,000, here is 10,000. अलग अलग है, मैंने अलग अलग लिखे हैं. ऐसा नहीं कि वो हमेशा बढ़ते ही जाते हैं. It is not like that. So decimal fraction is a fraction in which the denominator is always the multiple of 10. मल्टीपल ऑफ 10, 10 के पावर में ही होते हैं. जैसे 10 का पावर 1, 2, 3, 4, लाइक दैट. ओनली इन द मल्टीपल ऑफ 10, राइट? इन द पावर ऑफ 10. सी 10 का मल्टीपल 2 ही है. 10 टू जो 20 भी हो सकता है, बट हियर इट इज नॉट 20, हियर जस्ट इन द फॉर्म ऑफ 10, 100, 1000, 10,000, लाइक दैट. सो 10 का जो पावर होता है 10 रेस टू 1, 10 रेस टू 2, 10 रेस टू 3, इस बेसिस पे ही इसका डिनोमिनेटर होता है. अंडरस्टैंड? सो
What is mean by decimal fraction? Decimal fraction is a fraction in which its denominator is always in the form of power of 10. Power of 10 मतलब 10 के मल्टीपल होते हैं लेकिन कौन से 10 के पावर में. क्लियर? अंडरस्टैंड? नाउ द नेक्स्ट फ्रैक्शन विच वी आर गोइंग टू सी इज वल्गर फ्रैक्शन. वल्गर फ्रैक्शन ये डेसिमल फ्रैक्शन से थोड़ा सा मिलता जुलता है. देखो कैसे, मैं एग्जांपल लिखूंगी तो आपको समझ में आ जाएगा. सपोज 1/20, 3/250, सपोज 9/7600, ओके सपोज 250/7890, लाइक दिस. ओके सी हियर व्हाट डिड यू नोटिस, द डिनोमिनेटर आर द मल्टीपल ऑफ 10 अदर देन 10s पावर. क्लियर? 10s का पावर मतलब क्या, 10^1, 10^2, 10^3 एंड सो ऑन. बट हियर दीज डिनोमिनेटर्स आर जस्ट द पावर ऑफ जस्ट द मल्टीपल ऑफ 10, नॉट इन द पावर ऑफ 10. क्लियर? 10 के पावर में नहीं है, सिर्फ 10 के मल्टीपल है. बिकॉज हाउ कैन आई से दैट इट्स 10 मल्टीपल, दैट एवरी दिस डिनोमिनेटर और ईच ऑफ दिस डिनोमिनेटर इज कंप्लीटली डिविजिबल बाय 10. सो आई कैन श्योरली से दैट ऑल दीज आर द डिनोमिनेटर्स विच आर मल्टीपल ऑफ 10 except power of 10. Clear students? Clear? So which property we have seen up to this time? We have seen proper which types we have seen up to this time? First proper fraction, then improper fraction, mixed fraction, decimal fraction and vulgar fraction. Proper fraction matlab kya? Numerator is smaller than denominator. Improper fraction means क्या, numerator is greater than denominator. Mixed fraction मतलब क्या, combination of whole number and a proper fraction. इसको हम पढ़ते कैसे है, 1 integer 2/3. The whole number is referred as the integer. For example, 9 integer 2/6. The next type which we have seen, that is decimal fraction. डेसिमल फ्रैक्शन मतलब क्या, ऐसा फ्रैक्शन जिसका डिनोमिनेटर जो है वो हमेशा 10 के पावर में होता है, लाइक 10^2, 10^3, 10^10, व्हाटएवर. क्लियर? एंड द नेक्स्ट विच वी हैव सीन इज वल्गर फ्रैक्शन. वल्गर फ्रैक्शन मीन्स व्हाट, द फ्रैक्शन इन विच डिनोमिनेटर इज मल्टीपल ऑफ 10. क्या होता है वो, मल्टीपल ऑफ 10. 10 का मल्टीपल मतलब क्या, दैट द डिनोमिनेटर इज कंप्लीटली डिविजिबल बाय 10. ओके स्टूडेंट्स, नाउ देर आर फर्दर टाइप्स लाइक फ्रैक्शन, अनलाइक फ्रैक्शन, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, दैट वी विल सी इन द नेक्स्ट सेशन. टिल दैट टाइम यू राइट डाउन दिस प्रॉपर्टीज इन डिटेल इन वर्ड्स. यू राइट डाउन देयर 5 अदर एग्जाम्पल्स विच आई हैव रिटन. इनके अलावा 5 अलग अलग एग्जाम्पल्स लिखो. क्लियर? नाउ विल सी यू इन द नेक्स्ट सेशन. थैंक यू.